हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टॉसिस सिरप के बारे में। जो कि ये टॉसिस सिरप एबॉट कंपनी का बनाया हुआ काफ़ी महंगा सिरप है। इसके बारे में बात करते हैं। तो जो ये खांसी, जैसे खांसी यदि आपको है बहुत ज़्यादा, सब सिरप पी चुके हैं ज़्यादातर, उसके बाद आप एक बार ये टॉसिस सिरप को अपनाइए। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मैंने अपने मरीजों पर देखा है। अगर इसकी हम MRP की बात कर लें तो प्रेजेंट टाइम 169 रुपये इसकी MRP है। और हम बात कर लें अगर इसके डोज की, तो आप 5-5 ml सुबह शाम, आवश्यकता पड़ने पर आप दोपहर में भी 5 ml ले सकते हैं, या अपने डॉक्टर के हिसाब से इसको लें। थैंक यू दोस्तों।